नमस्कार दोस्तों। आजकल आम तौर पर आप सभी लोगों ने देखा होगा कि लोगों को जो बुखार खांसी हो रही है वह जल्दी ठीक ही नहीं हो पा रही है। आइए जानते हैं ऐसा क्यों। दरअसल इसका कारण H3N2 वायरस है। अब ये क्या है बताता हूँ। देखिए, ऐसा कोई वायरस जिसके कारण नाक, गला व फेफड़ों में संक्रमण होता है उसे फ्लू या इन्फ्लुएंजा वायरस कहते हैं। इसकी खोज 1892 में रिचर्ड फीफर नामक साइंटिस्ट ने की थी। इन्फ्लुएंजा वायरस 4 प्रकार के होते हैं। देखिए, इनको इन्फ्लुएंजा ए, बी, सी व डी में बांटा गया है। इन्फ्लुएंजा ए और बी मौसमी फ्लू हैं जो कि आमतौर पर इंसानों में फैलता है। सी और डी लगभग मवेशियों में फैलते हैं। आइए जानते हैं कि इसका नाम H3 व N2 कैसे पड़ा। देखिए, इन्फ्लुएंजा वायरस में दो प्रोटीन HA और NA पाए जाते हैं। HA प्रोटीन के 18 सब टाइप्स यानी कि अलग अलग प्रकार के होते हैं और NA के 11 सब टाइप अलग अलग प्रकार के होते हैं। वर्तमान में जो वायरस फैल रहा है उसमें H3 और N2 प्रोटीन का कॉम्बिनेशन है, इसलिए इसका नाम H3 व N2 पड़ा है। इस तरह का एक सब टाइप H1 और N1 था, जिसके कारण 2009 में स्वाइन फ्लू आया था, जिसने 6 लाख लोगों की जान ली थी। अभी तक इसकी कोई मेडिसिन नहीं बनी है, क्योंकि ये वायरस खुद में बदलाव या म्यूटेशन करना जानता है और ये खुद की लाखों कॉपियाँ बना सकते हैं। जैसे कोरोना वायरस में था, क्योंकि कोरोना की मेडिसिन इसलिए नहीं बन पा रही थी क्योंकि कोरोना खुद को म्यूटेशन कर पा रहा था। इन्फ्लुएंजा वायरस से अब तक आने वाली महामारियों की बात करूं तो 1918 में स्पेनिश फ्लू आया था, जिसके कारण 5 करोड़ लोगों की मौत हुई थी। उसके बाद की बात करूं तो 1957 में एशियन फ्लू के कारण 2 लाख लोगों की मौत हुई थी। 2009 में आए स्वाइन फ्लू के बारे में तो आप सभी लोगों ने जरूर जाना होगा, जिसके कारण 6 लाख लोगों की मौत हुई थी। H3 व N2 के लक्षणों की बात करूं तो काफ़ी दिनों तक खांसी रहना, नाक बहना, गले में खरांश, सिर दर्द, बदन दर्द और बुखार रहता है। भारत में इसके मामले 15 साल से कम एज के बच्चों व 50 साल से ज़्यादा एज के लोगों में दिखाई दे रहे हैं। नमस्कार दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।